बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आहर टीवी। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं के साथ आपका भाई भी बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट है। तो दोस्तों, आज जो हमारे चारों शेड हैं उनके दिन हो गए हैं 2 मुकम्मल और तीसरा दिन हो गया शुरू। तो आज हम तीसरे ही दिन जो है वो वैक्सीन करवाने जा रहे हैं। अभी हमने फ्लैशिंग करवाई है, फ्लैशिंग चल रही है। मैं आपको दिखाता हूं कि आज हमने किस चीज़ की फ़्लैशिंग करवाई है और आज हम कौन सी वैक्सीन करवाएंगे, वो भी इसी वीडियो में दिखाऊंगा। और इसके अलावा जो भी एक्टिविटी है वो आपके साथ शेयर करेंगे। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आए अब करते हैं वीडियो शुरू। हाँ तो दोस्तों, मैं आया हूँ इस वक्त शेड नंबर 4 में। तो अल्हम्दुलिल्लाह शेड नंबर 4 का चूज़ा देखें कितनी माहौल में बैठा हुआ है, बिल्कुल सुन। बाकी कदू का चल रहा है। तो टेम्परेचर आप देख सकते हैं इस वक्त 32.8 82 नमी है। हाँ भाई शमीर सुना। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक मुस्ताद जी। ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा, तो आज कैसा जा रहा है दिन? माशाल्लाह तमाम बेहतरीन। अच्छा, आज मोर्टेलिटी भी कम है कल से। कम है? जी फीड हाँ, भी अच्छी खाई है चूज़े ने? फीड भी अच्छी खाई है माशाल्लाह। नबी बख्श सुना। शुक्र है अल्लाह पाक जैसा ही। ठीक हो? अमन अमन रहो। अच्छा, ये वर्दी तुमने कौन सी पहन ली है? इंग्लैंड की? हाँ जी। अच्छा, आओ। ये वर्दी इसमें स्पेशल भेजी है उन्होंने। स्पेशल वर्दी भेजी है। अच्छा, हाँ सुथरी है, सही है, ज़बरदस्त। जबरदस्त। अच्छा, हाँ जी। 2019 वर्ल्ड कप की है ये, आज से 6 साल पुरानी। अच्छा, हाँ। चलो हम तो पढ़े लिखे नहीं है। अच्छा, तो क्या सूरत हाल है तुम्हारे शेड की? सूरत हाल सही ठीक है। अच्छा, हाँ जी। कितनी मोर्टेलिटी है? टोटल 18। 18। हाँ जी। तो चक्कर अभी फाइनल नहीं लगाया? फाइनल नहीं लगाया, लगाएंगे अभी। अच्छा, हाँ जी। फीड कितनी चली है? 4 बोरी। 4 बोरी चली है। हाँ तो दोस्तों, ये था हमारा शेड नंबर 4। चलते हैं शेड नंबर 3 में। और दोस्तों, ये जो है ये हमारा है हॉस्पिटल। तो देखें कितना चूज़ा जो है हॉस्पिटल में निकला है। ये शमीर, ये कितना चूज़ा होगा? तो ये 200 है। मुझे तो ज़्यादा लग रहा है यार, काफ़ी चूज़ा है यार। इस मरतबा चूज़ा जो है ना मज़े का नहीं इस तरफ से आया है। ये आस्था कुछ बी ग्रेड वाले चूजे थे वो हमने ये निकाले। तो 4 नंबर से बाहर। तो देखें दोस्तों, अभी तक पानी नहीं सूखा। ये देखें, हमारे गुज़रने का भी जगह नहीं है। यहाँ से देखें ये ईंटें रखी हुई हैं, तो इनके ऊपर जो है वो चल के जाते हैं हम लोग। ये देखें, ये है हमारा 3 नंबर का दरवाज़ा। हाँ तो दोस्तों, हम आ गए हैं शेड नंबर 3 के अंदर। नसरुल्लाह उधर कौलियाँ साफ़ कर रहा है और गमशाद जो है वो इधर कौलियाँ साफ़ कर रहा है। हाँ भाई गमशाद सुना। ठीक हो? ठीक अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, क्या कर रहे हो? खोलियाँ साफ कर रहे हैं। अच्छा, स्पंज नहीं है? नहीं, अच्छा, हाथ से कर रहे हैं। हाथ से ही? हाँ। अच्छा, वो तो क्या सूरत हाल है तुम्हारे शेड की? माशाल्लाह सही है। मोर्टेलिटी कितनी की है आज? मोर्टेलिटी 10 निकली हुई है, अभी चक्कर नहीं लगाया और लगाएंगे। अच्छा जी हाँ। ठीक है। फीड कितनी चली है? फीड 4 बोरियाँ। 4। ये हाथ से ही कर रहा है। स्पंज इधर मिलते नहीं हैं हमें। कौलियाँ साफ़ हो रही हैं। हाँ भी शमीर, ये हाथ से यार गरीब कर रहे हैं यार कौलियाँ, तो हाथ ख़राब हो जाते हैं इस तरह। तो दरअसल यहाँ पे सरपंच नहीं मिलते हैं ना, उसकी वजह से। हाँ यार, पहले ये तो मसला है। सरपंच आप मंगवाते थे, आप ही जाते थे, उससे साफ करते थे। इसमें जो है कोली जो टूटती भी नहीं। हाँ। अभी हाथ से इनके जो अंगली है ना वो बिल्कुल नरम हो जाती है पानी की वजह से। अच्छा जी हाँ। यार, ये तो मसला है यार। चलो करते हैं कुछ। तो 3 नंबर की क्या सूरत हाल है तुम्हारे ख्याल में? माशाल्लाह कल से बेहतर है। मैं आपको टेम्परेचर भी दिखाता हूँ। टेम्परेचर शेड नंबर 3 का 32.6 82 नमी। ये हमारा आज तीसरे दिन का चूज़ा है। हाँ तो दोस्तों, ये था हमारा शेड नंबर 3। चलते हैं 1-2 में। हाँ तो दोस्तों, हम आ गए शेड नंबर 1 में। तो आप देख सकते हैं, असल में शेड नंबर 1 जो है ना ये अपनी हाइट से खुद ही पहचाना जाता है। देखें ना कितना ऊंचा शेड है ये देखें कितनी हाइट है इसकी, ये खुद ही पहचाना जाता है हाइट के हिसाब से। क्यों शमीर, ऐसा ही है ना? ये ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही हैं? है, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा,
आप देख सकते हैं अभी तक फीड पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं। और ये है हमारा टेम्परेचर इस वक्त, इसकी नमी बेहतर है, 32.6 और 76 नमी है इसकी। फीड चलाई है इन लाइनों में या नहीं? नहीं, उसका फीड नहीं चलाई, बाकी जो 2 पिलर आज हमने जगह दी थी हाँ, उस बर्तन में मैन वाल डाली थी। जो आज 2 पिलर जगह दी जी है। हाँ। हाँ, तो दोस्तों असल में मैं ये बताना भूल गया कि आज हमने जो है वो 2 पिलर जगह भी बढ़ाई है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ से आगे बढ़ाई है। ये कितने बर्तन बढ़ाए हैं तुमने? 8 बर्तन हैं। 8 बर्तन बढ़ाए हैं, सही है। तो जो शिफ्ट है वो आ गई है, अगली शिफ्ट सईद आ गया है। तो दूसरे जो हैं वो अभी चक्कर लगा रहे हैं। आसफ़ और अरफान जो हैं वो दिन पे हैं। हाँ भाई आसफ़ सुना? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। ठीक हो? जी उस्ताद। अच्छा, जी। तो आसफ़ माशाल्लाह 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 फ़लस्तीन के साथ आप जो खड़े हुए हैं। जी उस्ताद। अच्छा, जी जी। तो यार आपके तो भाई क्या ही बात है, आपने फ़लस्तीन की जो है वो जर्सी पहनी हुई है माशाल्लाह। अच्छा, तुम ये बताओ कि आज क्या सूरत हाल है तुम्हारे शेड की? आज माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हाल बहुत अच्छी है। अच्छा, जी जी। कल कितनी मोर्टेलिटी हुई थी? कल हुई थी लेकिन 40-42 हुई थी। अच्छा जी। आज हुई है 22 हो गई है, लेकिन आखिरी चक्कर लगा रहे हैं अभी। 22 हो गई अभी तक? जी जी। कल से जो है वो आधी है? आधी है बिल्कुल। सही है। तो फीड कितनी चली है आज? फीड हमारे चलिए आज 4 बोरियाँ। जी। कल कितनी चलाई थी? कल चली थी 10। हाँ, कल वो मिक्स में चली थी ना? जी हाँ, लाइनें चलाई थी, 10 बोरी चल गई थी। जी जी। हाँ, तो दोस्तों ये था हमारा शेड नंबर 1। चलते हैं हम शेड नंबर 2 में। हाँ, तो दोस्तों आखिरकार हम शेड नंबर 2 में आ गए हैं। चलते चलते तो मैं आपको शेड नंबर 2 का टेम्परेचर दिखाता हूँ। 32.9 76 नमी है। तो देखें माशाल्लाह चूज़ा इधर भी पुरसुकून। ये दिन वाले शिफ्ट चली गई है? हाँ उस्ताद, वो चली गई दिन वाली शिफ्ट। अच्छा, अभी नाइट वाली आ गई है। पता नहीं उनकी मोर्टेलिटी कितनी थी? उसका मोर्टेलिटी 15 हुई। 15 हुई है? जी हाँ। अच्छा, फीड कितनी चली? 4 बैग चला। 4? जी। हाँ भाई ज़मीर सुना? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, फिट हो? अल्लाह के करम में। अच्छा, जी क्या वजह है, कमज़ोर तो नहीं होते जा रहे? क्या मुझे लग रहा है। नहीं सर, सही है। अच्छा, जी आप बिल्कुल ओके। चलो माशाल्लाह, इतना जिस्म वैसे भी फिट होता है। हाँ जी बिल्कुल। लेकिन आपने जो ऊपर बिठाए हुए हैं ना वो तो काफ़ी मोटे मोटे हैं। इनसे सर हम खुद ही डर रहे हैं। अच्छा, कभी देखते हैं ना अचानक के खौफ हो जाता है। देखना कहीं निकल के आपको ही ना मार दे। ऐसे भी हो सके। चलो माशाल्लाह। हाँ, तो दोस्तों ये हमने जो है वैक्सीन पिलाई है। ये 44 वैले हैं टोटल, 2500 की डोज़ है इसकी। और ये देखें NDIB सोल ये पिलाई है हमने आज तीसरे दिन ही। और ये 2500 की डोज़ है, आप देख पा रहे होंगे। ये टोटल 44 वैले हैं, ये हमने पिलाई हैं 1,06,000 चूज़े को। आज मैं दूसरे दिन वीडियो बना रहा हूँ। कल कुछ थोड़ी सी मसरूफ़ियात थी तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो दोस्तों मैंने आपको कल बताया था कि मैं आपको फ्लैशिंग भी बताऊंगा कि हमने कौन सी फ्लैशिंग कैसे दी है। तो मैं आज आपको बताता हूं कि हमने कौन सी फ्लैशिंग करवाई है। दोस्तों चीनी हमने चलाई है 25 किलो एक शेड में, यानी हमारा जो चूज़ा है वो 27,000 है, तो उस हिसाब से हमने उसे 25 किलो चीनी चलाई है। 6 पाउंड उसमें हमने पैरासीटामोल लगाया और उसमें विटामिन सी भी डाला और साथ में उसके साथ हमने इलेक्ट्रोलाइट भी डाला था। तो चीनी, पैरासीटामोल, इलेक्ट्रोलाइट, विटामिन सी हमने ये जो है ये मिक्स करके हमने जो है इसकी फ्लैशिंग दी थी कल। हाँ तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा
और चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई मोहम्मद बिन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।